अगर कभी किसी चीज का घमंड आ जाए, अगर कभी किसी चीज का घमंड आ जाए, तो शमशान घाट के चक्कर काट आना मेरे दोस्त। अच्छे अच्छे जलकर राख हो चुके हैं। लाइकी भाई भाई मेरी गर्लफ्रेंड है, एक अच्छी सी शायरी सुना दे। ले भाई सुना दे। नहाना है तो स्विमिंग पूल में नहाओ, नल और टंकी में क्या रखा है। अरे नहाना है तो स्विमिंग पूल में नहाओ, नल और टंकी में क्या रखा है। प्यार करना है तो मुझसे करो, इस गंवार में क्या रखा है। जानते हैं वो फिर भी अनजान बनते हैं, वो इसी तरह से हमें परेशान करते हैं। पूछते हैं हमसे कि आपकी पसंद क्या है। अरे पूछते हैं हमसे कि आपकी पसंद क्या है, खुद जवाब होकर हमसे सवाल करते हैं।